4 रुपये 1800 वाट दे रहा है ये भी मॉड्यूल रिपेयर हो चुका है, मॉड्यूल में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये लास्ट वाला मॉड्यूल बचा है रिपेयर करने के लिए। मॉड्यूल बचा है बिना हीट सिंक के आया है वहाँ से, इसमें हीट सिंक नहीं लगा था। तो एम्पलीफायर को ऑफ कर देते हैं और इस मॉड्यूल के बाहर निकालेंगे और इस मॉड्यूल को सब चेक करेंगे, ठीक है। ये मॉड्यूल रिप्लेस किया हुआ है, जैसे कोई मिस्त्री इस मॉड्यूल की जगह नया मॉड्यूल लगा दिया, तो ये रिप्लेसमेंट वाला ये मॉड्यूल है जो रिप्लेस में हो गया था, तो रिप्लेस वाला ये मॉड्यूल को हम सही कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पर सी मार देते हैं, ठीक है। सी वाला हो गया, इस तीसरा मॉड्यूल है जो रिपेयर किया, तो इस पर सी मार दिया मार्कर और इस मॉड्यूल को रिपेयर करने वाला, ठीक है।